फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 14 इसमें पूछ रहा है कि उस वेन आरेख का चयन कीजिए जो निम्नलिखित वर्गों के बीच संबंध को सर्वोत्तम रूप से दर्शाता है। टिकट, हवाई जहाज, रेल। तो फ्रेंड्स, जो टिकट है उसका संबंध हवाई जहाज से भी होगा और रेल से भी होगा। तो देखिए, हमारा जो पहला डायग्राम है ये इसको सपोर्ट कर रहा है। कैसे सपोर्ट कर रहा है? मान लीजिए ये टिकट है, ठीक है। तो कुछ टिकट जो है हवाई जहाज की है, तो ये मान लीजिए हवाई जहाज की टिकट हो गई, और कुछ टिकट जो है वो रेल की है, मान लीजिए ये रेल की टिकट हो गई। तो ये पोर्शन जो है और ये पोर्शन इसमें संबंध दर्शाता है। तो हमारा जो ऑप्शन 1 है वो इस क्वेश्चन को सपोर्ट करता है।